ठंड पवन के झोंके जैसी तन को छू कर गुजरी है, लड़की ना थी परी थी वो जो दिल को छू कर गुजरी है। और यहाँ पे वो दीदी बैठी, उनको देख के मुझे इसकी याद आ गई। मैंने अभी कल ही लिखा था, कल ही लिखी थी ये कि इससे ज्यादा बेरुखी अमित के साथ और क्या होगी, इससे ज्यादा बेरुखी अमित के साथ अब क्या होगी। मैंने उसकी आंखों को बिना चश्मे के देखा है, मैंने उसकी आंखों को बिना चश्मे के देखा है, मुझ पे शराब असर नहीं होगी। अब कविता पे आता हूँ। एक लड़की जब बाजू से गुजरती तो एक मीठी सी खुशबू आती है, तो मीठी सी खुशबू आती है, उसके लिए लिखा है कि मीठी सी खुशबू लेकर के हवा अचानक है आई, मीठी सी खुशबू लेकर के हवा अचानक है आई, लगता है ये तुम्हारे बालों से हो करके गुजरी है। देखिएगा कि एक नजर तुमको देखा और धड़कन की रफ्तार बढ़ी। इस बार वाराणसी तक तालियां जाए उसके घर तक। एक नजर तुमको देखा और धड़कन की रफ्तार बढ़ी, छू कर के हथेली तुम्हारी प्राणों को रसताल मिली। यौवन से पावनता पाकर गंगा जल शर्माया है, यौवन से पावनता पाकर गंगा जल शर्माया है, रूप की रानी कल ही चारों धाम से होकर गुजरी है। आखिरी पंक्ति सुनिए, सुन लीजिएगा इसको भी। यौवन से पावनता पाकर गंगा जल शर्माया है, रूप की रानी कल ही चारों धाम से होकर गुजरी है। बालाघाट में बहुत बारिश हो रही थी अभी, तो उसके लिए लिखा था, तुम्हारी आंखों से अश्रू की बूंद धरा पर आई तो, तुम्हारी आंखों से अश्रू की बूंद धरा पर आई तो, तूफानी बारिश कल मेरे शहर से होकर गुजरी है। तुम्हारी हंसी को देखा और कोयल गाना भूल गई, तुम्हारी हंसी को देखा और कोयल गाना भूल गई, इतनी लाज में डूबी बेचारी चह चहाना भूल गई, कि तुमने सीमाओं के नियम को भी नहीं परिभाषा दी, तुमने सीमाओं के नियम को भी नहीं परिभाषा दी, लड़की परियां बन सकती है इस बात की उनको आशा दी। और ये देखिएगा आखिरी बंदी सुना कि जैसे सरगम की रानी मेरे लबों को छूकर गुजरी है, जैसे सरगम की रानी मेरे लबों को छूकर गुजरी है, लड़की ना थी परी थी वो जो दिल को छूकर गुजरी है।